रिलेटेड स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इफ़ यू हैव सफिशियंट टाइम इन योर हैंड एंड यू आर एबल टू डिवाइड योर टाइम, द टाइम ऑफ योर डेज इनटू प्रीलिम्स एग्जाम ऑल्सो एंड मेंस एग्जाम ऑल्सो, सो यू हैव टू डू इट बिकॉज इंटीग्रेटेड स्टडी के बाद ही मेंस एग्जाम को हैंडल करना आफ्टर यू क्लियर द एग्जाम प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन इट बिकम्स पॉसिबल. सो एज मैम हैड ऑल्सो सेड कि अगर हम ये सोच लें कि प्रीलिम्स क्लियर हो गया मेंस तो हो जाएगा हैंडल, इट इज़ अ वेरी रॉन्ग अप्रोच क्योंकि मेंस इटसेल्फ इज़ अ वेरी चैलेंजिंग पार्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन क्योंकि इसमें प्रीलिम्स में मे बी आपकी द एक्सटेंट ऑफ योर नॉलेज इज़ टेस्टेड बट मेंस में द डेप्थ ऑफ योर नॉलेज इज़ ऑल्सो टेस्टेड एंड हाउ यू आर्टिकुलेट योर सेल्फ इन द आंसर राइटिंग और वॉट एवर एसे राइटिंग दैट इज़ वॉट इज काउंटेड अल्टीमेटली. सो मेन्स एग्जाम इज़ अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. Now there were a few habits that had helped me in approaching this mains examination and I was fortunate enough ke once my prelims was cleared I was able to clear mains and interview in one go itself because in my previous two attempts when I had not cleared the preliminary examination I had tried to lay the base work for the mains examination in order to ensure ki agar prelims clear ho jaye click ho jaye to I am able to approach mains with confidence. So there were a few things that I had already done before I was writing the prelims of 2021 which I cleared. So I used to write answers on a daily basis, not 20 answers or 25 answers but 2 to 3 answers, 4 to 5 answers depending on how much time you are getting or how much you are able to devote your energy to, you can attempt on a daily basis very consistently a few questions. फिर उसके आंसर्स लिख के में भी सेल्फ एनालिसिस कर लिया, अगर आपके कोई सीनियर है मेंटोर है उन्हें दिखा दिया या फिर देर आर अ फ्यू वेबसाइट्स जहाँ पर व्हाट आई यूज़ टू डू इज दैट आई यूज़ टू रेफर वन और टू वेबसाइट्स जहाँ पर डेली क्वेश्चंस अपलोड होते हैं और वहाँ पर मॉडल आंसर्स भी शेयर होते हैं. सो आई यूज़ टू राइट आंसर्स एंड देन रेफर टू दोज मॉडल आंसर्स एंड टैली के हाँ मैंने ये मिस कर दिया या इस वे में बेटर मैं लिख सकती थी. सो डेली बेसिस पे this making mistakes and correcting those mistakes becomes very important with mains examination because ultimately aap kitna bhi padh lo kitne bhi moti moti books padh lo what you are able to write and articulate in the examination is what will get counted. So it is very important that that art of articulation is imbibed in us and that can happen only if you are on a consistent basis on a daily basis practicing answer writing. On a weekly basis, you are practicing essay writing in order to ensure that your writing skills are up to that mark. You write because this is a very competitive examination, and in order to reach a particular level in which you are able to see yourself in the merit list, it is very important that you prepare yourself from a very early stage by writing answers. Whatever you are reading, you are trying to articulate it in a piece of paper, so as to ensure that. टाइम आई मीन्स लिखने का बहुत लिमिटेड टाइम रहता है. व्हेन आई हैड रिटन द एग्ज़ाम आई थिंक बहुत कम टाइम उन्होंने सबसे कम टाइम उस वक्त दिया था बिकॉज द साइकिल हैड गॉट डिसरप्टेड बिकॉज ऑफ कोविड. सो दैट वाज द पॉइंट ऑफ टाइम व्हेन यूपीएससी वाज ट्राइंग टू रीबिल्ड दैट साइकिल. सो बहुत कम वक्त दिया था तब मेन्स के लिए. सो इवन व्हेन टाइम इज़ वेरी लेस यू आर एबल टू डू जस्टिस विद मीन्स फॉर दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि प्रीलिम्स से बहुत पहले ही आप मीन्स की प्रिपरेशन जो है स्टार्ट कर दें. And that can be done by writing daily answers. So I had inculcated a habit in myself कि मैं daily answers लिखूँगी. 4 से 5 answers तो मुझे लिखना ही है और फिर self evaluate करना या किसी senior को दिखा देना, किसी mentor को दिखा देना है. So that if I am making any mistake, I am able to correct it on the right time. So daily basis पे वो mistakes correct करना, improve करना अपने answer writing के structure को, that is very important. So that was a habit that had helped me. Then another habit that had helped me is कि syllabus को thoroughly मैंने देख लिया था and then I tried to make notes on every point that was mentioned in the syllabus. एक एक point के ऊपर मैंने ये ensure किया कि अगर 150 words का कोई question आ गया तो I am able to write something on in that particular question also. So I made comprehensive notes out of the syllabus only. Each and every sub part that is asked that is mentioned in the syllabus I tried ke uske upar main apna notes banao comprehensive apne hi notes banao aur I use the digital format of notes making. So I used to use this one app which is called Evernote.
उसमें मैंने टॉपिक वाइज अपने काफ़ी एक्सटेंसिव और डिटेल्ड नोट्स बना लिए थे, एंड आई यू प्रेफर द डिजिटल वाला मोड ऑफ नोट्स मेकिंग टू इन्श्योर कि अगर कोई भी अपडेट मुझे करना है, कोई भी नया पीस ऑफ इंफॉर्मेशन आया या डेटा आया, तो आई एम एबल टू इनकॉर्पोरेट इट इन माई नोट्स इन अ वेरी नीट वे. सो आई मेड डिजिटल नोट्स एंड ईच एंड एवरी पॉइंट, चाहे वो GS1 का कोई भी पॉइंट हो या GS2 का कोई भी सिलेबस का, एक एक वर्ड वी हैव टू टेक वेरी सीरियसली विद रिस्पेक्ट टू द सिलेबस. सो हर पॉइंट पे अपने पर्सनल नोट्स बनाना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है. कोई भी सोर्स आप जो आपको अच्छा लग रहा है रेफ़र कर सकते हैं, लेकिन नोट्स बनाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है ऑन ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द सिलेबस. सो इफ़ यू हैव मे बी 1 year ऑफ टाइम बिफोर यू आर अपीयरिंग फॉर द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, मेक श्योर कि उससे पहले एटलीस्ट 60-70% ऑफ द सिलेबस के नोट्स आपके पास अपने बनाए हुए